Hello students, yesterday we had discussed about basic about the chapter heat. Okay, we had discussed about the definition of heats, temperatures, thermometer, types of thermometers, how to transfer heat from one medium to another medium, etc. Okay, today we will discuss all about that topics in detail. Okay, as you know, what is heat? Heat is a form of energy which makes any substance cold, hot. Okay, जो कोई भी एक सब्सटेंस को ये हॉट बनाता है. ओके, तो हीट कैन ट्रांसफर वन मीडियम टू अनदर. ओके, तो इसमें हीट का डेफिनेशन भी क्या आपने कल लिखा था, क्या मैंने डिस्कस किया था कि हीट इज ए फॉर्म ऑफ एनर्जी विच मेक्स सब्सटेंस हॉटर. ओके, इट कैन ट्रांसफर फ्रॉम वन मीडियम टू अनदर. ओके, नेक्स्ट है, नेक्स्ट वाज टेम्परेचर्स. ओके, what is temperature? That degree of hotness and coldness is called temperatures. I had discussed yesterday. Okay, before temperatures we had discussed about the feeling of heat. Okay, how can we feel heat? Okay, so we can feel heat by the sense of touch. ठीक है, हम लोग कोई भी object heat है या नहीं है उसको हम touch करके feel कर सकते हैं, but sense of touch may be risky. Okay, इससे skin जलने का खतरा होता है. ठीक है, that's why the measurement of heat is done by the device thermometer. Okay, the thermometers was the next topic. The thermometers को आज हम details में पढ़ेंगे. ठीक है, तो let's start thermometer. The device by which we can measure the temperature of any object. ठीक है, तो thermometer का definition हम क्या लिख सकते हैं, एक ऐसा डिवाइस जो कि किसी भी ऑब्जेक्ट का टेम्परेचर को मेजर करता है. ठीक है, device which is used to measure the temperature of any object. Okay, next, types of thermometer. Types of thermometer में मैंने three का बताया था, that was clinical, laboratory and digital. But in your textbook there are four types of thermometer, that is clinical thermometer, laboratory thermometer, maximum minimum thermometer and digital thermometer. Okay, so next starts each type of thermometers one by one. ठीक है, first one is clinical thermometer. Clinical thermometer, what is clinical thermometer? Clinical thermometer is a device which is used to measure the temperature of body. Okay, body के temperatures को measure करने के लिए use करते हैं. Generally it is used by doctors to measure the body temperatures in fever. Okay, अब देखिए इस thermometer का range होता है 35 degree Celsius to 42 डिग्री सेल्सियस. ठीक है, यानी कि बॉडी का टेम्परेचर जो बॉडी का जो नॉर्मल टेम्परेचर होता है दैट इज 37 डिग्री सेल्सियस. ठीक है, अगर हम अभी फीवर किसी को नहीं है, अगर नॉर्मल पर्सन का अगर हम बॉडी टेम्परेचर को मेजर करें तो दैट वुड बी 37 डिग्री सेल्सियस. ओके, सो तो ये बॉडी जो क्लिनिकल थर्मोमीटर होता है इसका रेंज 35 टू 40 डिग्री सेल्सियस होता है, क्योंकि ये मिनिमम 35 डिग्री तक ये क्या कर सकता है, मेजर कर सकता है, मैक्सिमम 42 डिग्री सेल्सियस तक ही मेजर कर सकता है. ठीक है, अगर इसको फॉरेनहाइट में ले तो फॉरेनहाइट में देखिए सेल्सियस को फॉरेनहाइट में कन्वर्ट करने के लिए सेल्सियस को 1.8 से पहले इंटू करेंगे प्लस 32 कर देंगे उसमें, ये फॉरेनहाइट आ जाएगा. ठीक है, तो आप ये मैक्सिमम फॉरेनहाइट 108 डिग्री तक को ये क्या करता है, मेजर करता है. ठीक है, 98 डिग्री से लेकर 108 डिग्री तक को ये मेजर करता है. ओके, सो now the constructions of clinical thermometer. Okay, what would be the construction of clinical thermometer? Let's start. देखिए, there are six steps of construction of clinical thermometer. So let's start the first step. Let's see. The first step क्या है? It is made up of a glass tube of uniform thickness. ठीक है, एक ऐसे glass tube से बना होता है जिसका uniform thickness होता है, मतलब सारे जगह एक समान की मोटाई होती है. ठीक है, ये जो आप देखते हो ये एक समान की मोटाई होती है चार ओर. ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट इज द ग्लास ट्यूब कंटेन अ बल्ब एट वन एंड व्हिच इज फिल्ड विद मर्करी. ठीक है, ये जो गर्म पार्ट आपने देख लिया, जो थिन पार्ट आप देख रहे हो इस ग्लास ट्यूब का, ठीक है, ये थिन पार्ट को हम बल्ब कहते हैं. ठीक है, इस बल्ब में मर्करी कंटेन होता है, मर्करी होता है इसमें स्टोर्ड. ओके,
अब देखिए क्या होता है, द मर्करी लेवल्स इन द थर्मोमीटर्स राइजेस अप इन द थ्रेड लाइक पोर्शंस ऑफ द थर्मोमीटर व्हिच देयरफॉर इंडिकेट्स द टेंपरेचर ऑफ द बॉडी। ठीक है, तो जिसमें जो मर्करी होता है, ये मर्करी अगर मैं किसी चीज को मेजर कर रहा हूँ, अगर मैं अपने बॉडी टेम्परेचर को मेजर कर रहा हूँ विद इन द टन और अंडर द आर्मपिट, ठीक है, तो ये क्या होता है कि ये बल्ब को हम लोग विद इन द टंग्स और अंडर आर्मपिट लगाते हैं, ठीक है, और क्या होता है इसका जो मर्करी होता है, मर्करी लेवल जो है राइज होता है, ऊपर उठता है, ठीक है, मर्करी लेवल जो है यहाँ से ऊपर उठेगा, ठीक है, और किसी एक सर्टेन पॉइंट पे जाकर ये रुक जाएगा, ठीक है, किसी एक सर्टेन पॉइंट पे ये जाकर रुक जाएगा, ठीक है। द लेवल ऑफ द मर्करी कैन बी मेजर्ड बाय रीडिंग द स्केल्स, ठीक है, उस जहां पे ये मर्करी राइजेस होके जहां पे ये स्टॉप हो रहा है उस लेवल को हम लोग क्या करेंगे, रीड करेंगे और देखेंगे कि हमारा बॉडी का टेम्परेचर कितना है, ठीक है। नेक्स्ट है द रेंज ऑफ स्केल इज 35 डिग्री टू 42 डिग्री सेल्सियस, हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि ये रेंज कितना होता है 35 डिग्री सेल्सियस टू 42 डिग्री सेल्सियस, और बॉडी का नॉर्मल टेम्परेचर होता है 37 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, यानी कि अगर बॉडी से कम टेम्परेचर है किसी का, ठीक है, तो वो 35 डिग्री सेल्सियस तक के टेम्परेचर को वो इंडिकेट कर देगा ये थर्मोमीटर, और 35 से नीचे का इंडिकेट नहीं करेगा, ठीक है। और नेक्स्ट है आपका एक टॉपिक, इस थर्मोमीटर में एक किंक होता है, किंक क्या होता है ये आप देख लो, कर्व लाइक पोर्शन होता है, ये कर्व लाइक पोर्शन जो आप देख रहे हो दिस इज द किंक, ठीक है, इस किंक में क्या होता है कि इट प्रिवेंट्स द मर्करी लेवल, ये मर्करी लेवल को क्या होता है कि अपने फिक्स्ड पोजीशन से नीचे नहीं आने देता, ठीक है, नीचे फ्लो नहीं होने देता, इट प्रिवेंट्स द मर्करी लेवल फ्रॉम फॉलिंग डाउन ऑन इट्स ओन लेवल, ठीक है, एक सर्टेन लेवल होता है मर्करी का, इट प्रिवेंट्स टू फॉल डाउन द मर्करी फ्रॉम इट्स ओन लेवल, ठीक है, यानी कि ये अपने एक सर्टेन लेवल से नीचे फॉल नहीं होने देता है, किंक का काम होता है, ठीक है, किंक का क्या काम होता है, किंक प्रिवेंट्स मर्करी टू नॉट फॉल डाउन फ्रॉम इट्स ओन पोजिशन, ठीक है, तो ये होता है किंक, ठीक है। तो इट इज वेरी डिफिकल्ट टू ड्रॉ पिक्चर्स ऑफ क्लिनिकल थर्मोमीटर्स ऑन बोर्ड, ठीक है, यू कैन ड्रॉ इट फ्रॉम योर टेक्स्ट बुक, ओके, एंड दैट पिक्चर विल बी, दैट पिक्चर शुड बी वेल लेबल्ड, ओके, दिस वन इज बल्ब, दिस इज किंग, दिस इज ग्लास ट्यूब, ओके, एंड द स्केल आर शोइंग इन दिस थर्मामीटर्स दैट इज ग्रेजुएटेड स्केल, ओके, सो दिस इज द फिगर ऑफ क्लिनिकल थर्मामीटर्स, आई होप कि आपको ये कंस्ट्रक्शन समझ में आ गया होगा, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक इज हाउ टू यूज दिस थर्मोमीटर, अब इस थर्मोमीटर को यूज कैसे करेंगे, ठीक है, तो हाउ टू यूज में सबसे पहले हम चलेंगे फर्स्ट टॉपिक में, ठीक है, वॉश द थर्मोमीटर विद एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन बिफोर यूजिंग, ठीक है, अगर थर्मोमीटर से आप किसी को मेजर करते हो किसी के बॉडी टेम्परेचर को, ठीक है, तो उस थर्मोमीटर्स को पहले एक कॉटन से ले, कॉटन ले और कॉटन में डिटॉल या कोई भी एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन ले और उसको पहले क्लीन कर ले, ठीक है, उस थर्मोमीटर को, ओके। नेक्स्ट इज गिव सम जर्क्स, उसके बाद क्या होगा, उसको होल्ड करें किस पोजीशन से, आप इस पोजीशन से होल्ड करोगे, ग्लास वाले पोजीशन से, ना कि किंक वाले पोजीशन, बल्ब वाले पोजीशन से, इसको बल्ब की ओर से होल्ड नहीं करना है, बल्ब की ओर से नहीं पकड़ना है, बल्ब के अपोजिट साइड से पकड़ना है इसको, ठीक है, और उसको जर्क करना है, मतलब कि उसको झाड़ना है, ठीक है। गिव सम जर्क्स टू द थर्मोमीटर्स टू ब्रिंग डाउन लेवल्स ऑफ मर्करी बिलो 35 डिग्री, जब हम उसे जर्क करेंगे तब क्या होगा कि मर्करी का जो लेवल है वो 35 डिग्री सेल्सियस से नीचे आ जाएगा, ठीक है, 35 डिग्री सेल्सियस से नीचे आ जाएगा मर्करी का लेवल, ओके। नेक्स्ट है प्लेस द थर्मोमीटर बिनीथ द टंग्स और अंडर आर्मपिट, ठीक है, अब देखिए अब इस जो थर्मोमीटर को हम लोग जर्क कर लिए, अब उस थर्मोमीटर का किस साइड से, यानी कि बल्ब वाले साइड को हम क्या करेंगे, बिनीथ द टंग अपने जीभ के नीचे या अपने आर्मपिट के अंदर उसको हम लगाएंगे फॉर 1 or 2 मिनट्स, 1 या 2 मिनट के लिए, ठीक है। नाउ टेक इट आउट एंड ऑब्जर्व द टेम्परेचर, ठीक है, अब क्या होगा, जैसे कि मैंने बताया था कि आपने आप वो निकालोगे थर्मोमीटर
विभिन्न टाइप्स या अलग-अलग आउटपुट से, उसके बाद आप मर्करी लेवल को देखोगे कहां पर जाके वो स्टॉप हुआ है, ठीक है। आप उसको स्टॉप पोजीशन देखोगे और वहां से ऑब्जर्व करोगे आप अपने बॉडी का टेम्परेचर्स, ठीक है। नेक्स्ट है, डू नॉट होल्ड थर्मामीटर फ्रॉम बल्ब साइड बाय हैंड, ठीक है। बल्ब साइड से इसको नहीं छूना है, ठीक है, बल्ब साइड से इसको टच नहीं करना है, क्योंकि बल्ब साइड से अगर आप टच करते हो तो क्या होगा कि ये आपके हैंड का भी टेम्परेचर जो है उसमें ले लेगा, ठीक है। इसीलिए बल्ब के साइड से हम इसे नहीं टच करते हैं, ओके। तो सो दिस 1, 2, 3, 4, 5 स्टेप्स ऑफ हाउ टू यूज क्लिनिकल थर्मोमीटर, ठीक है। तो आई होप कि आपको क्लिनिकल थर्मोमीटर का डेफिनेशन, क्लिनिकल थर्मोमीटर का कंस्ट्रक्शन और क्लिनिकल थर्मोमीटर्स का यूज में कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ होगा, ठीक है। अब देखिए रीड कैसे करते हैं इस थर्मोमीटर को, ठीक है। रीडिंग ऑफ थर्मोमीटर, तो रीडिंग कैसे करेंगे, तो आप ग्रेजुएटेड स्केल को देखोगे, ठीक है। ग्रेजुएटेड स्केल में आप देखोगे जितने भी ये आप लाइनिंग दिख रही है आपको, ठीक है, दैट इज द डिविजन, ठीक है। एक डिविजन को हम एक डिग्री सेल्सियस मानते हैं, ठीक है। तो उस तरह से हम लोग क्या करेंगे कि जहां पर ये स्टॉप होगा उसको हम काउंट कर देंगे, ठीक है, और अपना बॉडी टेम्परेचर को हम लोग रिकॉर्ड कर देंगे, ठीक है, एक डिविजन इक्वल टू 1 डिग्री सेल्सियस मानकर, ठीक है। तो नेक्स्ट है आपका लैबोरेटरी थर्मोमीटर, इट इज अदर टाइप ऑफ थर्मोमीटर, दैट इज लैबोरेटरी थर्मोमीटर, ठीक है। लैबोरेटरी थर्मोमीटर का कंस्ट्रक्शन इज जस्ट लाइक क्लिनिकल थर्मोमीटर की तरह इसका भी कंस्ट्रक्शन होता है, ठीक है। और लैबोरेटरी थर्मोमीटर इज लार्जर इन साइज, थोड़ा सा लंबा होता है, ठीक है। लैबोरेटरी थर्मोमीटर जो है इसका रेंज -10 डिग्री सेल्सियस से लेकर 110 डिग्री सेल्सियस तक होता है, ठीक है। यानी कि ये किसी भी ऑब्जेक्ट का मिनिमम टेम्परेचर -10 डिग्री सेल्सियस और मैक्सिमम 110 डिग्री सेल्सियस तक को ये मेजर कर सकता है, ठीक है। जनरली ये यूज करते हैं किसी बॉइलिंग वाटर का टेम्परेचर या किसी भी सॉल्यूशन का टेम्परेचर अगर हमें मेजर करना है तो हम लैबोरेटरी थर्मोमीटर का यूज करेंगे। तो इसका डेफिनेशन क्या हो जाएगा, इट इज अ डिवाइस विच इज यूज टू मेजर द टेम्परेचर ऑफ सर्टन सॉल्यूशन और लिक्विड, ओके। इट्स रेंज इज -10 डिग्री सेल्सियस टू 110 डिग्री सेल्सियस, ओके, ठीक है। अब देखिए होल्ड द लैबोरेटरी थर्मोमीटर इन अ स्ट्रेट अप राइट पोजिशन, ठीक है। अब क्या होगा कि जब हम जैसे क्लिनिकल थर्मोमीटर को हम लोग क्या करते थे, ट्रायंगल में डालकर हम लोग होल्ड कर लेते थे, लेकिन लैबोरेटरी थर्मोमीटर में क्या होगा कि इसे जिस सॉल्यूशन को हमें जिस वाटर का टेम्परेचर हमें ऑब्जर्व करना है, ठीक है, उस वाटर में से अप्लाइड, यानी कि सीधा इसको हम लोग सीधा एकदम स्ट्रेट लाइन में उसको उसके बल्ब को हम लोग पानी में इमर्स करेंगे और उसका टेम्परेचर जो है उसका मर्करी जो है ऊपर राइज होगा, ठीक है, यानी कि बिल्कुल अपराइट डायरेक्शन में। नेक्स्ट है आपका द बल्ब ऑफ द थर्मोमीटर शुड नेवर टचेस द सरफेस ऑफ द कंटेनर, कंप्लीटली इमर्स द बल्ब इन द सबस्टांसेस वाइल मेजरिंग, ठीक है। तो बल्ब जो होता है लैबोरेटरी थर्मोमीटर का, वो लैबोरेटरी थर्मोमीटर का बल्ब जो है कंप्लीट बिल्कुल भी हम कंटेनर को टच नहीं करेंगे बल्ब का, उसको बल्ब उसके बल्ब को, ठीक है, यानी कि जिस कंटेनर में वाटर है उस कंटेनर के सरफेस को टच नहीं करेंगे, ठीक है। लेकिन जो बल्ब है वो कंप्लीट वाटर में इमर्ज होना चाहिए, ठीक है, कंप्लीट जो है वाटर में डूबा होना चाहिए उसका बल्ब, ओके। तो दिस इज द यूज ऑफ लैबोरेटरी थर्मोमीटर्स, हाउ टू यूज, ठीक है। तो हाउ टू यूज में आप क्या लिखोगे, होल्ड द लैबोरेटरी थर्मोमीटर्स इन अ स्ट्रेट अपवर्ड पोजिशन। सेकेंड होगा द बल्ब ऑफ द थर्मोमीटर शुड नेवर टचेस द सरफेस ऑफ द कंटेनर। एंड थर्ड होगा कंप्लीटली इमर्स द बल्ब इन द सबस्टांसेस व्हाइल मेजरिंग, ओके। दिस इज द थर्ड थ्री स्टेप्स ऑफ हाउ टू यूज लैबोरेटरी थर्मोमीटर। रेंज तो आप जानते ही हो कि रेंज का कितना है, रेंज का -10 डिग्री सेल्सियस टू 110 डिग्री सेल्सियस तक है, ठीक है। नेक्स्ट टाइप ऑफ थर्मोमीटर दैट इज मैक्सिमम एंड मिनिमम थर्मोमीटर, ओके। मैक्सिमम एंड मिनिमम थर्मोमीटर अक्सर आप लोग वेदर फॉरकास्टिंग देखते होंगे न्यूज़ में,
कि आज यहाँ का उच्चतम तापमान, यहाँ का निम्नतम तापमान यानी कि हाईएस्ट टेम्परेचर्स और लोएस्ट टेम्परेचर्स दिखाता है किसी भी न्यूज चैनल पे या किसी भी पेपर में, ठीक है। तो ये जो है मैक्सिमम मिनिमम थर्मोमीटर के थ्रू वो वेदर को हम लोग क्या करते हैं, मेजर करते हैं, ठीक है। तो मैक्सिमम मिनिमम थर्मोमीटर इज अ डिवाइस विच इज यूज टू मेजर द टेम्परेचर ऑफ वेदर, ओके, टेम्परेचर ऑफ वेदर, ठीक है। नेक्स्ट है डिजिटल थर्मोमीटर। डिजिटल थर्मोमीटर इज अ डिवाइस विच इज ऑटोमेटिक डिटेक्ट द टेम्परेचर ऑफ एनवायरमेंट और एनी ऑब्जेक्ट, ठीक है। ये ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लेता है, ठीक है, ऑटोमेटिक इस पे डिस्प्ले हो जाता है टेम्परेचर्स, ठीक है। तो इस डिजिटल थर्मोमीटर्स में मरकरी नहीं होता है, ठीक है। तो वी नो यूज मरकरी यूज, ठीक है। तो डिजिटल थर्मोमीटर्स ये मरकरी लेस होता है, इसमें मरकरी नहीं होता और ये ऑटोमेटिक डिटेक्ट करता है किसी भी ऑब्जेक्ट का टेम्परेचर्स को, ठीक है। इसमें एक डिस्प्ले होता है, उस डिस्प्ले में ये शो होने लगता है टेम्परेचर्स, ठीक है। तो ऑटोमेटिक डिजिटल थर्मोमीटर में क्या लिखोगे आप, डिजिटल थर्मोमीटर इज अ डिवाइस विच डिटेक्ट्स द टेम्परेचर्स ऑफ एनी ऑब्जेक्ट्स ऑटोमेटिक्स ऑन इट्स डिस्प्ले, ओके। इन दिस थर्मोमीटर वी डज नॉट यूज मरकरी, ओके। सो आई होप कि आपको चारों ये टाइप्स ऑफ थर्मोमीटर समझ में आ गया होगा, ठीक है। आपको इसमें से सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट था क्लिनिकल और लेबोरेटरी थर्मोमीटर्स, ठीक है। तो आप होमवर्क में क्या करोगे कि थर्मोमीटर्स ये क्लिनिकल थर्मोमीटर्स का पिक्चर ड्रॉ करोगे, उसके कंस्ट्रक्शन को लिखोगे, उस हाउ टू यूज लिखोगे, फिर लेबोरेटरी थर्मोमीटर्स का पिक्चर ड्रॉ करोगे, उसका डेफिनेशन लिखोगे, हाउ टू यूज लिखोगे, ठीक है। नेक्स्ट आपका मैक्सिमम मिनिमम थर्मोमीटर का डेफिनेशन लिखोगे, डिजिटल थर्मोमीटर का डेफिनेशन लिखोगे, ओके। दिस इज द होमवर्क ऑफ योर ऑफ दिस क्लास, ठीक है। नेक्स्ट है आपका टॉपिक दैट इज ट्रांसफर ऑफ हीट। ट्रांसफर ऑफ हीट हमने कल डिस्कस करी थी, दैट इज ट्रांसफर ऑफ हीट क्या है कि व्हेन हीट ट्रांसफर फ्रॉम वन मीडियम टू अनदर्स, यानी कि वन ऑब्जेक्ट टू अनदर्स, ठीक है। जब हीट ट्रांसफर होता है एक ऑब्जेक्ट से दूसरे ऑब्जेक्ट या वन मीडियम टू अनदर मीडियम, ठीक है, इज नॉन एज ट्रांसफर ऑफ हीट, ठीक है। तो हीट का ट्रांसफर कैसे होता है, जब कोई हीट एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाता है, ठीक है। तो ट्रांसफर ऑफ हीट में क्या लिखोगे, व्हेन हीट ट्रेवल्स फ्रॉम वन मीडियम टू अनदर्स या वन ऑब्जेक्ट टू अदर्स इज नॉन एज ट्रांसफर ऑफ हीट, ठीक है। ट्रांसफर ऑफ हीट अकर्स बाय थ्री मेथड्स, ठीक है। ट्रांसफर ऑफ हीट जो है तीन मेथड से अकर्स होता है, ठीक है। पहला मेथड होता है इसमें कंडक्शन, ओके। सेकेंड होता है कन्वेक्शन एंड थर्ड इज रेडिएशन, ओके। तो देखिए कंडक्शन क्या होता है सबसे पहले, ठीक है। कंडक्शन में क्या होता है, व्हेन हीट ट्रांसफर फ्रॉम वन ऑब्जेक्ट टू अदर, ठीक है। जब हीट एक ऑब्जेक्ट से अदर ऑब्जेक्ट में ट्रांसफर होता है दैट प्रोसेस इज नॉन एज कंडक्शन, ओके। तो अब क्या कंडक्शन प्रोसेस में क्या सभी ऑब्जेक्ट हीट ट्रांसफर करते हैं, तो नहीं, ठीक है। सब भी ऑब्जेक्ट, जितने भी ऑब्जेक्ट हम लोगों को दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, तो सभी ऑब्जेक्ट हीट ट्रांसफर नहीं करते, ठीक है। जो ऑब्जेक्ट हीट ट्रांसफर करते हैं एक ऑब्जेक्ट से दूसरे में, ठीक है, उस ऑब्जेक्ट को हम लोग कंडक्टर कहते हैं, ठीक है। दैट ऑब्जेक्ट इज गुड कंडक्टर ऑफ हीट, ओके। और जो ऑब्जेक्ट एक ऑब्जेक्ट से दूसरे ऑब्जेक्ट में हीट ट्रांसफर नहीं करते उसको हम लोग इंसुलेटर कहते हैं, ठीक है। तो कंडक्टर में क्या लिखेंगे, इट इज अ सब्सटेंस व्हिच इज गुड कंडक्टर ऑफ हीट एंड ट्रांसफर इट फ्रॉम वन ऑब्जेक्ट टू अदर, ओके। एग्जांपल में क्या आ जाएगा, ऑल मेटालिक एल्युमिनियम आ जाएगा, गोल्ड आ जाएगा, सिल्वर आ जाएगा, आपको आयरन आ जाएगा, ठीक है। इसका एग्जाम्पल ये हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका इंसुलेटर। इंसुलेटर इज अ सब्सटेंस व्हिच डज नॉट अलाउ हीट टू पास थ्रू देम, ओके। दिस इज द इंसुलेटर। तो इंसुलेटर में क्या आ जाएगा, आपको रबर आ जाएगा, वुड आ जाएगा, ब्रिक आ जाएगा, ठीक है, मैनी इंसुलेटर्स, ठीक है, ऑल अराउंड, ठीक है। तो आप लोग इसका भी लिस्ट बना सकते हैं, ठीक है। तो आई होप कि आपको कंडक्टर इंसुलेटर समझ में आ गया होगा, कंडक्शन का प्रोसेस समझ में आ गया होगा। जब दो सॉलिड ऑब्जेक्ट्स, ठीक है,
एक दूसरे को हीट पास करते हैं तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, कन्वेक्शन कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट प्रोसेस है आपका ट्रांसफर ऑफ हीट में, दैट इज कन्वेक्शन। कन्वेक्शन क्या होता है, ट्रांसफर ऑफ हीट इनटू एंड आउट ऑफ एन ऑब्जेक्ट बाय फिजिकल मूवमेंट ऑफ सराउंडिंग फ्लूइड, ठीक है। अब देखिए, जब भी आप पानी गर्म करते हैं, ठीक है, पानी जब गर्म करते होंगे, देखो मैंने एक पिक्चर बनाई है यहाँ पे, ठीक है, दिस इज द गैस स्टोव, ओके, दिस इज द स्टोव और दिस इज द कंडक्टर या मेटल मेटालिक कंटेनर, ओके, विच कंटेन वाटर, ओके, दिस इज द मेटालिक हैंडल, ठीक है, यानी कि ये दोनों कंडक्टर है, ठीक है, ये इसमें हम लोग हीट दे रहे हैं, तो ये क्या होगा, ये कंडक्टर क्या होगा, ये कंटेनर जो है ये हीट हो रहा है, ठीक है, और इसके हीट से क्या होता है, ये हीट ट्रांसफर कर रहा है हैंडल को, ठीक है, तो इस प्रोसेस को हम लोग क्या है, दोनों हीट हो जा रहा है, तो इस प्रोसेस को हम लोग क्या कहेंगे, कंडक्शन कहेंगे, ठीक है, क्योंकि ये क्या है, ये एक मेटल्स का है, ये एक सॉलिड ऑब्जेक्ट है और दूसरे सॉलिड ऑब्जेक्ट को क्या कर रहा है, ये हीट पास कर रहा है, तो ये क्या हो गया, एक कंडक्शन प्रोसेस हो गया, ठीक है। नेक्स्ट प्रोसेस है कन्वेक्शन। कन्वेक्शन में क्या होता है कि अगर जो पानी गर्म करते हैं, ठीक है, तो नीचे का लेवल जो है पहले गर्म होगा, नीचे का लेवल जो गर्म होगा तो गर्म क्या होगा, ऊपर उठेगा, गर्म वाटर जो है ऊपर उठेगा, ऊपर उठेगा और ठंडे वाटर को क्या करेगा, ठंडे वाटर से रिप्लेस कर देगा अपने आप को, ठीक है, यानी कि ठंडे वाटर को नीचे भेज देगा, तो इससे क्या होगा, होल सराउंडिंग जो है गर्म हो जाएगा, ठीक है, यानी कि आप इसमें देख रहे हो ये एरो जो है, दिस एरो शोस दैट द लेवल ऑफ बॉटम वाटर इज राइजेस अप एंड द लेवल ऑफ अपवर्ड वाटर इज गोइंग डाउन, ठीक है। आप देखो इस ये इससे क्या हो रहा है कि ठंडा वाटर नीचे जा रहा है गर्म होने के लिए, और इससे क्या हो रहा है, गर्म वाटर ऊपर हो रहा है ठंडा होने के लिए, ठीक है। दिस प्रोसेस इज नॉन एज कन्वेक्शन। तो कन्वेक्शन में क्या लिखोगे, ट्रांसफर ऑफ हीट इनटू एंड आउट ऑफ एन ऑब्जेक्ट बाय फिजिकल मूवमेंट ऑफ सराउंडिंग फ्लूइड, ओके। तो इट इज अ प्रोसेस ऑफ ट्रांसफर ऑफ हीट इनटू एंड आउट ऑफ एन ऑब्जेक्ट बाय फिजिकल मूवमेंट ऑफ सराउंडिंग फ्लूइड, ठीक है, फ्लूइड या वाटर जो भी लिख सकते हैं, ठीक है। सो द नेक्स्ट प्रोसेस इज रेडिएशन, ठीक है। रेडिएशन इज द नेक्स्ट मेथड्स ऑफ ट्रांसफर ऑफ हीट। रेडिएशन में क्या होता है कि व्हेन एनी ऑब्जेक्ट्स, इट इज अ मेथड ऑफ ट्रांसफर ऑफ हीट्स, इन दिस मेथड्स द वी कैन पास द हीट, ठीक है, वी कैन ट्रांसफर द हीट बाय रेज, ठीक है, बाय रेज। रेज यानी कि किरणों से क्या होता है, रेज ऑफ एनी सब्सटेंसेस, ठीक है, कोई भी सब्सटेंस के किरण से क्या होता है, इससे जो है हीट का ट्रांसफर होता है, ठीक है। तो रेडिएशन इज अ प्रोसेस इन विच द ट्रांसफर ऑफ हीट अकर्स बाय रेज ऑफ एनी ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो आई होप कि आपको और टॉपिक्स आज समझ में आ गया होगा। कल हम लोग ब्रिज के बारे में पढ़ेंगे, दैट इज सी ब्रिज और लैंड ब्रिज। उसके बाद हम लोग ये पढ़ेंगे कि why we wear white clothes in summer, dark clothes in winter, ठीक है? I think that is the last topic of your chapter. Okay. So, please have a look.